आज मैं एक ऐसा होममेड पाउडर बनाना बता रही हूँ जो कि आप स्टोर करके 1 ईयर के लिए भी रखिएगा, खराब नहीं होगा। ये आयुर्वेदिक तरीके से तैयार किया जाता है। इससे कितनी भी ज़्यादा खतरनाक खांसी, बलगम, कफ हो, सर्दी जुकाम हो, वो तो ख़त्म होगी। हमारे फेफड़े भी मजबूत होते हैं। इसे यूज़ करने का तरीका मैं यहाँ पे 3 बता रही हूँ। इन तीनों तरीकों में से जो भी आपको ईजी लगे आप उस तरीके से इसका यूज़ कर सकती हैं। नमस्कार, मैं हूँ पुष्पा शर्मा। आप देख रहे आसान घरेलू उपाय। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं एक ब्यूटिशियन होने के साथ साथ एक वैद्य हूँ। इसके लिए सबसे पहले आप ले दालचीनी। यहाँ पर मैं ले रही हूँ दालचीनी के 2 टुकड़े और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में हाथ से ही तोड़ ले। सबसे अच्छी बात है कि इसका यूज किसी भी उम्र, चाहे बच्चे, बड़े, बूढ़े, सभी सामान्य रूप से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बताऊंगी कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव है, अगर वो चाहे इसे यूज करना तो किस तरह से यूज करेंगे। जो लोग नॉर्मली यूज करना चाहते हैं डेली, वो लोग कैसे यूज करेंगे, ये सारी चीजें मैं आगे वीडियो में बताती रहूंगी। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ काली मिर्च। छोटा ही स्पून है मेरा, इसलिए इसी अनुपात में आप भी कीजिएगा। हाफ स्पून काली मिर्च। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 12 से 15 लौंग। मिक्सी जार में डालकर मैं इसे हल्का दरदरा यानी ग्राइंड कर लूंगी हल्का सा। तो ये देखिए हल्का सा ग्राइंड करके मेरा ये मटेरियल तैयार है। इसमें एक पैन गरम करें और उसमें जो मटेरियल आपने ग्राइंड करके रखा हुआ है उसे डाल दे और हल्का इसे गर्म कर ले। यानी हल्का सा भूनना है आपको, इसे जलाना नहीं है, ना बहुत ज़्यादा ब्राउन करना है। जब ये हल्का सा भुन जाए तो गैस को ऑफ कर दे और इसे निकाल ले। अब देखिए ये जब भून कर इस तरह से तैयार हो जाए तो आपको इसमें ऐड करना है सोंठ पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर फ्रेश अदरक का भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन फ्रेश अदरक यूज़ करने से आप अधिक दिनों के लिए स्टोर नहीं कर पाएंगी, इसलिए यहाँ पर मैं सोंठ पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ हाफ स्पून सोंठ पाउडर। ये मेरे पास है देसी जो हल्दी होती है उसका पाउडर। यहाँ पर आप ऐड करते हैं इसमें हाफ स्पून हल्दी पाउडर। अगर आपके पास देसी वाली न हो तो आप नॉर्मली कोई भी हल्दी पाउडर अच्छे ब्रांड का ले लीजिएगा। इन सब के साथ ही आपको थोड़ी सी लेनी है चुटकी भर नमक। आप नॉर्मली जो नमक यूज़ करती खाने में वही नमक इसमें ऐड कर दे और इस सब को आपको मिक्सी जार में एक बार और डालना है और अच्छे से इसका फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। लास्ट आपको एक चीज़ और इसमें ऐड करनी है, वह है हाफ स्पून अजवाइन। ऐसे समय में जब हमारे चारों तरफ इतनी भयावह स्थिति बनी हुई है तो ये वीडियो मेरी एक रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोगों को भी हेल्प मिले। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट तो जरूरी बनता है। किया है तो बेल आइकन के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। ये देखिए फाइन पाउडर बनकर इस तरह से आपका तैयार हो जाएगा। अब आप इसे किसी भी खाली कंटेनर में एयर टाइटनर में रख दे और अधिक दिनों के लिए स्टोर कर दे। आपको रोज रोज इस पाउडर को बनाने की झंझट नहीं रहेगी। अब मैं बताती हूँ कि आपको इसे यूज कैसे करना है। पहला तरीका है कि आप 1 गिलास पानी ले, पैन में गरम करें और इसका हाफ स्पून जो आपने पाउडर तैयार करके रखा है उसमें ऐड कर दें। बहुत खास बात कि अगर किसी को कोरोना पॉजिटिव है और उसे आपको इसे काढ़ा को देना है तो इसी में आप ऐड कर दें थोड़ा सा टुकड़ा गिलोय का और उसके बाद इसे बॉईल करिएगा। जब तक ये पानी और पाउडर बॉईल हो रहा है, नेक्स्ट चीज़ आपको एक और इसमें ऐड करनी है, लेकिन मैं उससे पहले बता देती हूँ दूसरा तरीका क्या है इस पाउडर का यूज़ करने का। आप जब भी चाय बनाती हैं, सुबह हो शाम हो, दोनों टाइम आधा चम्मच ये पाउडर आप चाय पत्ती के साथ ही पानी में ऐड कर दें और सेम आप जिस तरह से चाय बनने के बाद छान कर पीती है उसी तरह पीजिए, इसका असर आपको पूरा मिलेगा। अब मैं बताती हूँ तीसरा तरीका इसका क्या है। जब भी आप दूध पीती हैं तो दूध को हल्का गर्म कर ले और हाफ स्पून इसको दूध में आप ऐड करें और थोड़ा सा ले ले शहद और उन सबको अच्छी तरह से मिक्स करके आप पीजिए। आप दोनों टाइम पिएंगे तो बहुत अच्छा है। तो ये देखिए पानी अच्छी तरह से बॉयल होने लगा है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा देसी गुड़। अगर आप चाहें तो गुड़ की जगह जब आप पीने लगे तो पीने से पहले हाफ स्पून इसमें शहद भी यूज कर सकती हैं, लेकिन मैं यहाँ पर गुड़ का ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि आयुर्वेद में गुड़ का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। अब देखिए लगभग ये पानी 1 गिलास था तो हाफ ग्लास हो चुका है। अब मैं गैस को ऑफ कर देती हूँ। आप इसे छान ले और बिल्कुल ठंडा ना करें, हल्का हल्का गुनगुना ही जब रहे तभी आप इसे पी लीजिएगा। अगर सिर्फ आप नॉर्मली पीना चाहते हैं तो सुबह और शाम पीजिएगा,
कोरोना पॉजिटिव जो है उसे देना चाहते हैं तो कम से कम एक दिन में 3 से 4 बार जरूर दीजिएगा। उसके बाद आप देखिएगा कि कितना ज़्यादा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा सामने। आई होप कि आप लोग को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी और बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए। और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप लोग को किस टॉपिक पे चाहिए। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू।